وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير معزز و محترم صدر محترم دینی ملی بھائیوں بزرگوں دوستوں پیاری ماں اور بہنوں عزیز بچوں اصل خطاب تو شیخ محترم کا ہے میں تو انہی کا خطاب سننے کے لیے آیا تھا لیکن مجھے بھی کچھ بولنے کا موقع دے دیا گیا در حقیقت امام شافعی کا ایک قول مجھے یاد آ رہا ہے کہ احب الصالحین ولست منہم مجھے نیک لوگوں سے محبت ہے لیکن میں ان میں سے نہیں ہوں وارجو ان انال بهم شفاعہ ان کی شفاعت امید کرتا ہوں کہ مجھے بھی نصیب ہو جائے تو یہ شیخ محترم کی محبت ہے اس کے بعد آپ لوگوں سے محبت ہے اس کے بعد ان علمی مجالس سے محبت ہے کہ میں آپ کے درمیان جب بھی شیخ محترم کا خطاب ہوتا ہے تو پہنچ جایا کرتا ہوں اور میں انتظار نہیں کرتا کہ مجھے یہاں آنے کی دعوت دی جائے اب چونکہ مجھے بھی موقع ملا ہے اس پر میں اللہ کا شکر گزار ہوں اور ذمہ داران کا بھی شکر گزار ہوں اللہ رب العالمین مجھے حق بات کہنے اور خود سب سے پہلے اس پر عمل کرنے والا بنائے اور جو کچھ آج کے اس پروگرام میں باتیں بیان کی جائے اللہ رب العالمین تمام حاضرین کو بھی سننے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائے معزز سامعین ہم سب جانتے ہیں کہ انسان اور جانوروں کے درمیان بہت ساری چیزیں کامن ہیں بہت ساری چیزیں انسان اور جانور میں مشترک ہے اور سامان ہیں جانور بھی کھاتا ہے انسان بھی کھاتا ہے جانور بھی سوتا ہے اور انسان بھی سوتا ہے جانور کی بھی نسل آگے بڑھتی ہے اور انسان کی بھی نسل آگے بڑھتی ہے لیکن ایک چیز ہے جو انسان اور جانور میں فرق کرتی ہے اور وہ ہے علم علم اگر انسان کے پاس نہیں ہے میرے بھائیوں تو پھر سمجھ لیجئے کہ انسان اور جانور میں کوئی فرق نہیں علم یہ نور ہے نور روشنی ہے سب سے قیمتی سرمایہ سب سے انمول دولت اور سب سے عظیم پونجی اگر انسان کے پاس اس دنیا میں ہے تو وہ علم ہے اور جہالت یہ سب سے بڑی بیماری ہے اللہ نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون اللہ کے نبی فرما دیجئے جاننے والے علم رکھنے والے جانکار اور انجان اور جاہل کبھی برابر نہیں ہو سکتے علم عزت ہے عزت اگر انسان کو ترقی چاہیے رفعت چاہیے مقام و مرتبہ چاہیے کامیابی چاہیے تو علم کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا اللہ نے فرمایا
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. مقام و مرتبہ، عزت، کامیابی، ترقی اس کے نصیب میں ہوتی ہے جو ایمان لانے کے بعد علمی درجات کو حاصل کرتا ہے. آپ دیکھیں، علم ہے علم عزت ہے. ڈاکٹر، آخر کون سی چیز مجبور کرتی ہے ہم لوگوں کو کہ ہم اس کے پاس مجبور ہو کر جاتے ہیں؟ کیونکہ اس کے پاس وہ علم ہے جو ہمارے پاس نہیں. ایک عالم، ایک مولانا، ایک مفتی، ایک انسان کیوں مجبور ہوتا ہے کہ ان کے پاس جائے اور اپنے مسئلے، اپنے سوالات ان سے حل کروائے؟ کیونکہ اس کے پاس علم ہے. علم کے بغیر میرے بھائیوں عزت انسان کو مل نہیں سکتی. مال کے ذریعہ جو عزت ملتی ہے وہ وقتی ہوتی ہے اور مفاد اور مطلب پرستی پر منحصر ہوتی ہے، لیکن علم والا لوگوں کے جسموں پر نہیں، لوگوں کے دلوں پر راز کرتا ہے. میرے بھائیوں، ہمارے اسلام، ہمارے دھرم اور مذہب کی ابتدا علم ہے، آغاز علم ہے. جو اہمیت ہمارے اسلام نے، ہمارے دھرم نے علم کو دی ہے، وہ کسی اور مذہب نے نہیں دی. ہمارے اسلام کا آغاز دیکھیے، 78,000 ورڈ میں، الفاظ میں قرآن مجید کے سب سے پہلا ورڈ جو اللہ رب العالمین نے چنا، تقریباً 6,000 سے زائد آیات میں جو سب سے پہلی آیت چنی گئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے کے لیے، غور فرمائیے، وہ علم ہے. اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھیے، اقرا. دو مرتبہ پڑھنے کا ذکر آیا، قلم کا ذکر آیا، پڑھنے پڑھانے کا ذکر آیا، یہ بتانے کے لیے کہ علم کے بغیر آپ کی امت ترقی نہیں کر سکتی. اب غور کیجئے، کتنی ساری برائیاں کفار مکہ کے درمیان موجود تھی. شراب وہ پیتے تھے، زنا وہ کرتے تھے، جوا وہ کھیلتے تھے، ظلم و ستم وہ کرتے تھے، اور پیغام دیا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پڑھیے اور اپنی امت کو پڑھنے کا پیغام دیجئے. تمام جرائم، تمام کرائم، تمام گناہ اور برائیاں اگر ختم کرنا ہے تو آپ کی امت کو، آپ کو علم سے آراستہ اور پیراستہ کرنا پڑے گا. علم، میں نے کہا علم عزت ہے، عزت. قرآن کو ہم نے سمجھا نہیں میرے بھائی. علم کے ذریعہ انسان تو عزت پاتا ہی پاتا ہے، جانور بھی اللہ رب العالمین اس کو بھی باعث عزت بنا دیتا ہے. دیکھیے قرآن مجید، اللہ نے فرمایا، یسألونک ماذا احل لهم، اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ان کے لیے حلال کیا ہے. قل احل لهم الطیبات، اے نبی آپ ان سے فرمائیے جتنی بھی پاک صاف چیزیں ہیں ان کے لیے حلال کی گئی ہیں. پھر آگے فرمایا، وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. اس آیت کا ترجمہ جاننے سے پہلے اس آیت کی گہرائی چیک کیجیے کہ علم کس طرح سے انسان تو انسان، جانوروں کو بھی باعث عزت بنا دیتا ہے. کتا ہم سب جانتے ہیں کہ بڑا ہی نجس اور گندا جانور ہے، بڑا ہی مبغوض جانور ہے، اور ہمارے اسلام میں تو اس کی نجاست، آپ نے فرمایا جس برتن میں کتا منہ ڈال دے جب تک 7 مرتبہ اس کو پانی سے دھل نہ لیا جائے وہ برتن قابل استعمال نہیں ہے، آپ اسے استعمال نہیں کر سکتے. کتے کی نجاست دیکھیے، اس کی گندگی دیکھیے. آپ نے فرمایا، اذا ولغ الكلب في اناء احدكم
فاغسلوه سبع مرات وعفروه الثامنة بالتراب. جب کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے جب تک سات مرتبہ پانی کے ذریعہ دھل نہ لو وہ قابل استعمال نہیں ہو سکتا, آٹھویں مرتبہ مٹی سے دھونا پڑے گا. کتا اتنا گندا جانور کہ جس گھر میں کتا موجود ہو لا تدخله الملائکہ, رحمت کے فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے. من اکتنا کلبا الا کلب صید او ماشیا فکأنما نقص من اجره قیراتان. جو شوق کی خاطر شوقیہ, آج کل کتے لاکھوں میں بکتے ہیں آج کل کتے, کیونکہ لاکھوں سے زیادہ کروڑوں میں ملتے ہوں. جو شوق کی خاطر شوقیہ کتا پالے, اللہ کے رسول نے فرمایا اس کی کراہت, اس کی سنگینی اتنی خطرناک ہے کہ ہر روز دو احد پہاڑ کے برابر اس انسان کی نیکیاں ضائع اور برباد ہو جاتی ہیں. شوقیہ, ہاں کھیتی باڑی کی حفاظت کے لیے الگ بات ہے, گھر کی حفاظت کے لیے الگ بات ہے, وہ مسئلہ الگ ہے, لیکن شوق کی خاطر. اب دیکھیے وہی کتا, ہمارا اسلام کہتا ہے کہ علم کے تین کلمات تم اس کو سکھلا دو, صرف تین باتیں اس کو سکھلا دو, تمہیں شکار کرنا ہے کہ وہ کتا تم جب اسے دوڑاؤ شکار کے پیچھے, خرگوش کے پیچھے, کسی جانور کے پیچھے, وہ دوڑ پڑے تمہاری بات سن کر, اتنا سکھا دو اس کو. جب اس کو روکو راستے میں, بیچ راستے میں آواز لگا کر وہ فوراً رک جائے. اور تیسری بات یہ سکھلا دو کہ وہ شکار اپنے لیے نہ کرے بلکہ اپنے مالک کے لیے, خود تمہارے لیے کرے. ہمارا اسلام کہتا ہے علم کے یہ تین کلمے اس نے سیکھ لیے, اس کا کیا ہوا شکار تمہارے لیے حلال ہے, اب تم اس شکار کو کھا سکتے ہو. علم دیکھیے میرے بھائیوں, کتے کو کس طرح عزت بخشی علم نے. امام ابن قیم رحمہ اللہ ایک دقیق نقطہ اس آیت سے, وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونہن مما علمکم اللہ. تم کتے کو صرف تین کلمے سکھلا دو, اس تین ان تین کلمے سکھلانے کی وجہ سے اس کا کیا ہوا شکار تمہارے لیے حلال ہو گیا. اگر انسان علم سیکھ لے تو دنیا اور آخرت میں اس کی عزت کا کیا کہنا. میرے بھائیوں, علم جو عزت دیتا ہے وہ مال نہیں دیتا. اب دیکھیں ہمارے اسلاف نے کس طرح سے علم کی اہمیت کو سمجھا, علم کی قدر کو سمجھا, کہ علم کس طرح سے لوگوں کو باعزت بناتا ہے. چنانچہ ہارون رشید کے زمانے میں ایک مرتبہ عبداللہ بن مبارک اس کے شہر تشریف لے گئے. عبداللہ بن مبارک کو دیکھنے کے لیے, ان سے ملنے کے لیے پورا شہر دوڑنے لگا, لوگوں کی بھیڑ ہجوم اس قدر تھا کہ ہارون رشید نے پوچھا آخر یہ لوگ جا کہاں رہے ہیں, کس سے ملنے جا رہے ہیں. بتایا گیا ہارون رشید آج تمہارے شہر میں عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ کا آنا ہوا ہے, آج لوگ ان سے ملنے کے لیے تڑپ رہے ہیں اور یہ بھیڑ جو جمع ہو رہی ہے ان سے ملنے کے لیے بیتاب ہیں اور ترس رہے ہیں. ہارون رشید کی لونڈی سے رہا نہیں گیا اور کہا کہ بادشاہ سلامت گستاخی معاف ہو تو ایک بات کہوں. کہا کہو. کہا دیکھا جائے تو حقیقت میں بادشاہ تم نہیں ہو, بادشاہ عبداللہ بن مبارک ہے. کہا وہ کیسے؟ فرمایا تمہاری حکومت لوگوں کے جسموں پر ہے, یہ عبداللہ بن مبارک لوگوں کے دلوں پر حکومت کرتا ہے, اس کا راز لوگوں کے دلوں پر چلتا ہے. میرے بھائیو علم سے جو عزت ملتی ہے وہ کسی اور چیز سے نہیں ملتی.
और हमारे इस्लाम ने जो इल्म को इज्जत बख्शी है, जो इल्म को अहमियत बख्शी है, जो इल्म को फजीलत बख्शी है, वो किसी और मज़हब ने नहीं अता की। और इल्म के अंदर एक अजीब बात अल्लाह ने रखी है जो किसी और चीज़ में नज़र नहीं आती। मिसाल से समझे, हर चीज़ की अल्लाह ने एक लिमिट रखी है। एक लीटर पानी की बोतल है, उसमें एक लीटर से ज़्यादा पानी नहीं आ सकता, नहीं आ सकता ना। इंसान जो खाना खाता है उसकी भी लिमिट है। 5 रोटी खा ले, 10 खा ले, 15 खा ले, 20 खा ले, 50 खा ले, उससे ज़्यादा खा सकता है, नहीं खा सकता। लेकिन इल्म के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो चीज़ रखी है कि इंसान का दिमाग कभी इंसान को मना नहीं करता कि अब बस कर, तूने बहुत इल्म हासिल कर लिया, अब मेरे अंदर जगह नहीं है, अब मेरे अंदर कैपेसिटी नहीं है कि मैं ज़्यादा इल्म को बर्दाश्त कर लूँ, उसको सहन कर लूँ। किसी और चीज़ में है। इल्म ऐसा समंदर है मेरे भाइयों कि इंसान उसमें जितना गोता लगाए, जितना उसमें अंदर तैरता जाए, वो उसकी गहराई में जाता जाएगा, कभी किनारा मिलने वाला नहीं। इल्म की भूख कभी ख़त्म नहीं होती। इसी वजह से आप देखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ में ज़्यादती और इजाफे का हुक्म दिया और किसी चीज़ में ज़्यादती और इजाफे का हुक्म नहीं दिया। ए प्यारे हबीब, आप औलाद की ज़्यादती नहीं मांग सकते। आप अपने रब से दुआ करें, ए रब मेरी औलाद में ज़्यादती कर दे, ये दुआ नहीं कर सकते आप। ए प्यारे हबीब, आप ये दुआ नहीं मांग सकते कि ए अल्लाह मेरे माल में, मेरे घर बार में इजाफा कर दे। सिर्फ एक चीज़ के अंदर इजाफा और ज़्यादती की दुआ आपको करनी है और आप कर सकते हैं। फरमाया वकुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे प्यारे रब, ए पाक परवरदिगार मेरे इल्म में ज़्यादती अता फरमा दे, किसी और चीज़ में। लेकिन अफसोस, हम जिस इस्लाम के मानने वाले हैं और जिसने इल्म को इतनी अहमियत दी, और हम ही इल्म के मामले में इतने कोरे, इतने फिसड्डी और इतने ज़ीरो, मेरे भाइयों ये बात काबिले बर्दाश्त नहीं हो सकती। हमने आज इल्म को अहमियत नहीं दी मेरे भाइयों, जिसकी वजह से हमें ज़िल्लत, रुसवाई, नाकामी उठानी पड़ रही है। इल्म की वजह से छोटा, मर्तबे में छोटा, अपने से फाजिल आदमी से आगे बढ़ जाता है इल्म की वजह से। कैसे? कुरान करीम में क्या फरमाया अल्लाह ने, मूसा ये जलीलुल कद्र पैगंबर, नबी और रसूल, उलुल अज़्म मिनर रसूल में इनका शुमार, और एक तरफ खिज़र अलैहिस्सलाम। मूसा और खिज़र का देखें तो कोई मुकाबला नहीं। मूसा की फजीलत अपनी जगह है। मूसा से पूछा गया, पूछने वालों ने पूछा, ए मूसा इस वक्त दुनिया में सबसे बड़ा आलिम कौन है? मूसा ने कहा मैं। अल्लाह ने कहा नहीं, आपके अलावा भी कोई आलिम है। मूसा जैसे फाजिल पैगंबर को वक्ती तौर पर मफजूल, अपने से मफजूल के सामने इल्म हासिल करने की दरख्वास्त लगानी पड़ी, रिक्वेस्ट करनी पड़ी। फवजदा अब्दम मिन इबादिना आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना वअल्लमनाहु मिन मिल्लदुन्ना इल्मा, قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا। मूसा जाते हैं खिज़र के पास, खिज़र आपके पास जो इल्म है थोड़ा मुझे भी इनायत कर दीजिए, मुझे भी सिखला दीजिए। इल्म मेरे भाइयों जिसकी वजह से हमें फरिश्तों पर फजीलत मिली। फरिश्ते आप देखें 24 घंटे अल्लाह की इबादत में मसरूफ, जिनसे गुनाह सरजत नहीं होते। अल्लाह ने गुनाह करने की सलाहियत ही ख़त्म कर दी उनकी, उन्हें खाने पीने की हाजत नहीं होती। 24 घंटे वो इबादत में मसरूफ और मशगूल रहते हैं, लेकिन हजरत इंसान को
उन फरिश्तों पर फजीलत मिली है वो किस वजह से मिली है? इल्म की वजह से। وعلم آدم الأسماء كلها, जो इल्म आदम के पास था, अल्लाह ने आदम को सिखाया था, मूसा को नहीं मिला। मेरे भाइयों, इल्म की वजह से, इल्म को हमारे असलाफ ने बड़ी अहमियत दी, बड़ी अहमियत, लेकिन आज हमने इस इल्म से जी चुराया है और उस इल्म को हकीर समझा है, जो इल्म हकीकी मानों में असली इल्म है। हमारे असलाफ इस इल्म को बड़ी अहमियत दिया करते थे। इसहाक बिन राहवे के बारे में आता है, मशहूर मुहद्दिस, मुहद्दिस ज़माना, उन्होंने एक औरत से शादी की, किस बिना पर की? हमारे यहाँ शादी करते हैं कि भाई शादी करेंगे तो लड़की मालदार है, उसका बाप माल वाला है, बड़ा जहेज में बड़ा माल आएगा, बड़ी दौलत आएगी, यही मकसद होता है ना? या मकसद होता है लड़की बड़ी खूबसूरत है यार, बड़े माशरे में, हमारे ख़ानदान में उससे ज़्यादा खूबसूरत लड़की कोई नहीं, ख़ानदान बड़ा आला है, हसबो नसब बड़ा आला है, ये शादी करने का मकसद होता है ना? इसहाक बिन रावे ने एक औरत से शादी की, उनके ज़माने में एक औरत के शोहर का इंतकाल हो गया और औरत इद्दत में थी। इसहाक बिन रावे ने सोचा, समझा कि ये औरत जिसके शोहर का इंतकाल हो गया है, वो लाखों की तादाद में किताबें छोड़ कर गया है, जो किताबें वरासत में इस बीवी के हिस्से में आई है, इनसे मैं शादी कर लूँगा, इससे मेरा निकाह हो जाएगा, तो उन किताबों से फ़ायदा उठाने का मुझे मौका मिल जाएगा। शादी करने का मकसद देखिए कि जो किताबें उस औरत का मरा हुआ शोहर छोड़ के गया है, वरासत में उसके हिस्से में किताबें आई है, अब उन किताबों से अगर मुझे इस्तिफादा करना है, इल्म हासिल करना है, तो मुझे उससे शादी कर लेनी चाहिए और वो इल्म जो किताबों में रखा हुआ है तो मुझे आसानी से हासिल हो जाएगा। इल्म की अहमियत देखिए मेरे भाई। इब्ने सेना, नाम सुना होगा, इब्ने सेना के ज़माने में बादशाह वक्त बीमार पड़ा, सख्त बीमार पड़ा, एक से एक तबीबों से, हकीमों से इलाज कराया, इफाका नहीं हुआ बादशाह को। कहा, इब्ने सेना आप ही कोई दवा तजवीज़ फरमा दीजिए, मुझे फ़ायदा मिल जाए। इब्ने सेना ने दवाई दी और अल्लाह के हुक्म से बादशाह को फ़ायदा मिल गया, बादशाह बीमारी से शिफायाब हो गया। बादशाह वक्त ने ऐलान किया, इब्ने सेना मांगना है जो मांगो, अगर किसी को ये ऑफ़र मिल जाए किसी की तरफ से, मांगना है जो मांगो। आदमी की खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। और हमारी नौजवान नस्ल को अगर ये ऑफ़र मिल जाए, जो मांगना है मांग लो, हमारी नौजवान नस्ल क्या मांगेगी? iPhone 10 आया है अभी, मुझे दे दीजिए, ये न्यू ब्रांड की घड़ी आई है, ये मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा, या नई न्यू ब्रांड, नई कंपनी की गाड़ी लॉन्च हुई है, मुझे मिल जाए तो मज़ा आ जाएगा। मेरे भाइयों, इब्ने सीना ने क्या मांगा? बादशाह वक्त सिर्फ एक चीज़ चाहिए। फरमाया क्या? कि शाही खुतुब खाने में, हुकूमत की जो लाइब्रेरी है, उसमें बैठकर मुताला करने का मौका इनायत फरमा दीजिए, इजाज़त दे दीजिए कि शाही कुतुब खाने में मैं मुताला कर सकूं, मुझे इजाज़त दे दीजिए। देखिए, मांगा तो क्या मांगा मेरे भाई, लेकिन हम लोग इल्म के मामले में बड़े ही कोरे हैं मेरे भाइयों। अब असल चीज़ है, उसको समझना ज़रूरी है कि इल्म कहते किसे हैं। दर हकीकत मेरे भाइयों, इल्म कहते हैं कि इंसान किसी चीज़ की हकीकत को जाने। अब सबसे पहले अगर इंसान को ये पता ना हो कि उसकी हकीकत क्या है, उसके पास कौन सा इल्म है, इंसान को ये पता ना हो कि उसका खालिक मालिक कौन है, उसके पास कौन सा इल्म, इंसान को ये पता ना हो
कि उसकी दुनिया में आने का मकसद क्या है, क्यों दुनिया में भेजा गया है, इससे जानवर और इंसान में कोई फर्क नहीं। जिस इंसान को यह पता ना हो कि जिंदगी गुजारने का लाही अमल, दुस्तूर हयात, इस जिंदगी गुजारने का आईन क्या है, उसके पास कौन सा इल्म है। जिसको यह पता ना हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे लिए हादी और मुर्शिद किसको बनाकर भेजा है, मेरे लिए आइडियल और नमूना क्या है, उसके पास कौन सा इल्म है। और अफसोस है मेरे भाइयों, पूरी दुनिया धुत है उस इल्म को हासिल करने में जो हकीकी माने में असली इल्म नहीं है। मेरे भाइयों, कुल्लुल उलूम सिवल कुरान मशगला इल्ला अल हदीस वल फिक्ह फिद्दीन। असली इल्म कुरान मजीद का इल्म है, असली इल्म हदीस का इल्म है, कुरान व हदीस की फहमो बसारत, ये असली इल्म है। अब कोई पूछे कि बाकी जो आदमी 16 साल लगा रहे हैं, ये मैथमेटिक्स, ये बायोलॉजी, ये केमिस्ट्री, ये साइंस, फिर ये क्या है। मेरे भाइयों, ये इल्म नहीं है, ये फन है, फन। और फन किसे कहते हैं? फन कहते हैं अरबी जुबान में किसी चीज़ को मुजयन करना, किसी चीज़ को खूबसूरत करना, किसी चीज़ को धक्का लगाना। ये उलूम मेरे भाइयों दुनियावी ज़िंदगी को मुजयन करने के लिए, खूबसूरत करने के लिए, ज़िंदगी की गाड़ी को धक्का लगाने के लिए हासिल किए जाते हैं। असल इल्म वो इल्म होता है जिससे इंसान अल्लाह के करीब हो जाए, जिससे इंसान के दिल में खशियत इलाही आए, वो असल इल्म है। लेकिन अफसोस है कि जिंदगी के 16 साल, 15 साल लगाए हैं इल्म हासिल करने में और सीखा फन है। मेरे भाइयों, सवाल कितने होने हैं कब्र में? मन रब्बू का, मा दीनों का, मन नबीयों का, सवाल सिर्फ तीन होने। और आदमी तैयारी कर रहा है चौथे सवाल की, जो होना ही नहीं है। मेरे भाइयों, असल इल्म अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान, जिंदगी गुजारने का लाहिया तरीका और आईन, दुस्तूर हयात, दीन इस्लाम, ये असल इल्म है जिससे इंसान लोगों के हुकूक पहचानता है। इंसान को कैसे पता चलेगा कि उसके वालिदैन के उस पर क्या हुकूक हैं, मरने के बाद वालिदैन के लिए क्या करना है, ये फन सिखाएगा उसको। इंसान के ऊपर, शोहर के ऊपर बीवी के क्या हुकूक हैं, ये फन सिखाएगा उसको। इंसान का हक पड़ोसी पर क्या है, पड़ोसी के क्या हुकूक है, रिश्तेदारों के क्या हैं, औलाद के क्या है, कौन सिखाएगा। जो औलाद मरने के बाद अपने वालिदैन के लिए हाथ उठाकर दुआ ना कर सके, उनके लिए रो ना सके, उनके फायदा पहुंचाने के लिए कोई काम ना कर सके, कौन सा इल्म हासिल कराया आपने अपनी औलाद को, कौन सा इल्म बताएगा ये कि औलाद को मरने के बाद फायदा पहुंचाना, हलाल क्या है, हराम क्या है। इंसान कमाई में लगा है, बिजनेस में लगा है, मार्केटिंग कर रहा है, कौन सी चीज बताएगी कि हलाल क्या है, हराम क्या है, ये दीन इस्लाम का इल्म सिखाएगा। दीन इस्लाम के इल्म के बगैर एक इंसान, एक मुसलमान मुकम्मल तौर पर मुसलमान हो ही नहीं सकता, कैसे बात करेगा वो। सबसे पहला इल्म, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह की मारिफत, अल्लाह की पहचान, उसके बगैर इंसान गुनाहों से नहीं बच सकता। आज सबसे बड़ा फितना ये मोबाइल का फितना है, सबसे बड़ा फितना। हमारी नौजवान नस्ल, अल्लाह की कसम, जब तक दीन इस्लाम का इल्म नहीं होगा, अल्लाह की मारिफत नहीं होगी, अल्लाह की पहचान नहीं होगी, अल्लाह की कुदरत का अंदाज़ा नहीं होगा, उसकी पकड़ का अंदाज़ा नहीं होगा, मोबाइल के फितने से इंसान बच नहीं सकता, नहीं बच सकता। हलाल और हराम में तमीज़ ये दीन इस्लाम का इल्म सिखाएगा। दर हकीकत ये दीनी और दुनियावी इल्म की जो तकसीम की है, हमने की है ये,
दीन बनाने वाला कौन है? अल्लाह। दुनिया बनाने वाला कौन है? अल्लाह। अब कुरान करीम की हजारों आयतें देखी हैं आप, हजारों आयतों में मिलेगा अल्लाह ने जमीन का, आसमान का, सितारों का, पहाड़ों का, दुनिया में मौजूद हर मखलूक का जिक्र फरमाया है और यह कहा कि हमने तमाम मखलूक को ए इंसान तेरे फायदे के लिए मुसख्खर किया है, तो उसको हासिल कर, तो उससे फायदा उठा। लेकिन असल इल्म अल्लाह की मारिफत है, यह अल्लाह की पहचान है जिससे आज हम कोसों दूर हैं। आज हम उस इल्म से दूर हैं, उस जुबान से दूर हैं जो अल्लाह की जुबान है। अल्लाह की जुबान अरबी है मेरे भाइयों, ये कुरान मजीद अरबी जुबान में। हर वालिद अपने बच्चे को इंग्लिश सिखाना पसंद करता है, लेकिन गुफ्तारे खुदा अल्लाह का कलाम, अल्लाह की जुबान अरबी पढ़ना ना है, अल्लाह का कलाम कुरान मजीद पढ़ना ना है, बड़े ही अफसोस की बात है मेरे भाइयों। जो अल्लाह की जुबान जिसमें अल्लाह का कलाम नाजिल हुआ, इंसान को कुरान पढ़ना ना आए और वो शौक से लोगों से कहे कि मैं मुसलमान हूं, बड़े अफसोस की बात है मेरे भाइयों। हमने अगर हमारे बच्चों के लिए इस दीन इस्लाम की तालीमात का इंतजाम नहीं किया, अल्लाह के यहां हमारी गिरफ्त होने वाली है। ये मस्जिदें मेरे भाइयों, इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ नमाज पढ़ना नहीं है कि हम नमाज पढ़ ली पांचों वक्त की और हमारा काम खत्म। इन मस्जिदों में अगर दीन इस्लाम के लिए, उसकी तालीम के लिए मकतब नहीं है, हमारी मस्जिदों का मकसद पूरा होने वाला नहीं है। हमें इन मस्जिदों में दीन इस्लाम, कुरान और हदीस का इल्म, हर बच्चे को दीन की बुनियादी तालीमात, इस्लाम के अरकान, तौहीद के अरकान, ईमान के अरकान, नमाज का तरीका, तहारत का तरीका, गुस्ल का तरीका, निकाह के मसाइल, हरार और हराम, ये बुनियादी बातें इस्लाम की हर मुसलमान पर जानना, उसको सीखना ज़रूरी और वाजिब है। तलबुल इल्मी फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन। हमारे वो बच्चे जो सुबह से लेकर असर तक, शाम तक स्कूल जाते हैं, उनके लिए भी असर से लेकर इशा तक, हमारी माँ और बहनों के लिए भी, हमारी बच्चियों के लिए भी दीन इस्लाम सीखने सिखाने का बंदोबस्त करना पड़ेगा, वरना अल्लाह के यहाँ हम सब की पकड़ होने वाली है। बस मेरा वक्त 30 मिनट का था, मैं समझता हूँ मेरा वक्त हो गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इल्मे दीन से मोहब्बत करने वाला बनाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इल्मी मैदान में आगे बढ़ने वाला बनाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहने और सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन अरबी ज़ुबान से मोहब्बत करने वाला बनाए, दीन के इल्म को आम करने वाला बनाए, दीन के इल्म के लिए कोशिश और तड़प रखने वाला बनाए। अकुल कौली हादा, अस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।